फिश टैग। फ्रेंड्स, माय नेम इज वेडन एंड यू आर वाचिंग फिश टैग। एंड गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पबजी मोबाइल के अंदर पेलोड मोड के बारे में। सो गाइस, आपको पेलोड मोड के अंदर क्या क्या देखने को मिलने वाला है, क्या क्या न्यू फीचर है, अपडेट्स है, इसके बारे में पूरी डिस्कस करके आपको बताने वाला हूँ। सो गाइस, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले, एंड अगर आपको ये वीडियो को लाइक कर दे। सो गाइस, विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, अब हम बात करते हैं पबजी मोबाइल के अंदर पेलोड मोड के बारे में। सो गाइस, पेलोड मोड के अंदर आपको बहुत सारे नए नए वेपन्स एंड गन और बहुत सारे ऐसे मिसाइल्स, बहुत सारे ऐसे टूल्स मिलने वाले हैं जिसके अकॉर्डिंग आप पबजी मोबाइल को खेल सकते हैं। जो पबजी प्लेयर है उनके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज है, जिसके अकॉर्डिंग आप बहुत एक एडवांस तरीके से आप पबजी को प्ले कर सकते हैं। सो गाइस, इसके अंदर आपको बहुत सारे मिसाइल्स देखने को मिलने वाले हैं एंड नए नए गैजेट्स मिलेंगे, और इसके साथ साथ आप हेलीकॉप्टर भी फ्लाई कर सकते हैं पेलोड मोड के अंदर। सो गाइस, काफी अच्छी न्यूज है, अच्छे अच्छे ग्राफिक्स देखने को मिलने वाले हैं। सो ये सब आपको इंक्लूड होने वाले हैं पेलोड मोड के अंदर, जो कि एक अलग सा मोड है जो पबजी मोबाइल में अगर आप अपडेट करें तो उस मोड को आप यूज कर सकते हैं, इजिली आप प्ले कर सकते हैं। आपको पेलोड मोड के अंदर एक इरेंगल मैप दिया जाएगा, जिसके अकॉर्डिंग आप हेलीकॉप्टर को इजिली फ्लाई कर सकते हो। सो गाइस, नए नए कुछ ऐसे ग्राफिकली दिए जाएंगे, उसके अकॉर्डिंग आप हेलीकॉप्टर को फ्लाई कर पाएंगे एंड बहुत सारे मल्टीपल आप किल कर सकते हो पबजी मोबाइल के अंदर। बहुत सारे नए नए फीचर जो आए हैं इंक्लूड हुए हैं। सो गाइस, इसके बाद आप पबजी मोबाइल यूज करना चाहते हैं तो आप जाइए प्ले स्टोर, अपने पबजी मोबाइल को अपडेट करिए। आफ्टर दैट आप इस फीचर का यूज कर सकते हैं जो पबजी मोबाइल के अंदर पेलोड मोड में आपको देखने को मिलने वाला है। सो गाइस, इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है पबजी मोबाइल के अंदर, वो है आपको रिकॉल सिस्टम देखने को मिलने वाला है। इस रिकॉल सिस्टम के अकॉर्डिंग आप जो हमारे ओल्ड यूजर है पबजी, जो पहले टाइम पबजी खेला करते थे, उसे आप वापिस बुला सकते हैं। आफ्टर दैट आप उससे कन्विंस कर सकते हैं पबजी खेलने के लिए। उसके अकॉर्डिंग आपको बहुत सारे पॉइंट्स मिलने वाले हैं, जिस पॉइंट्स को आप कलेक्ट कर सकते हैं एंड आरपी में इसका यूज कर सकते हैं। बहुत सारी चीजों में इसका यूज कर सकते हैं। सो गाइस, पबजी मोबाइल के अंदर ये सब फीचर आपको देखने को मिलने वाले हैं, रिकॉल सिस्टम देखने को मिलने वाले हैं। आपको पेलोड मोड के अंदर आपको बुलेट प्रूफ कार देखने को मिलने वाले हैं, जिसके अकॉर्डिंग आप इजिली कार को ड्राइव कर सकते हैं। आपको कोई भी शूट नहीं कर पाएगा, आपका जो कार रहेगा वो बुलेट प्रूफ रहेगा। सो गाइस, ये सब चीजें आपको देखने को मिलने वाली है। एंड गाइस, एक तरीके से आप बोल सकते हो, पैसेंजर बोल सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग आप ड्राइव कर सकते हैं। एक बोलना चाहिए बुलेट प्रूफ रहने वाला है, जिससे आप इजिली कहीं भी आ जा सकते हैं, आपको कोई भी इजिली शूट नहीं कर पाएगा। सो गाइस, ये सब को देखते हुए ये सब सारी की सारी चीजें हैं आपको पेलोड मोड के अंदर ही देखने को मिलने वाली है। सो गाइस, अगर आप हेलीकॉप्टर को फ्लाई करना चाहते हैं तो फिर भी आपको पेलोड मोड में जाना पड़ेगा, आपको अपने पबजी को अपडेट करना पड़ेगा, जिसके अकॉर्डिंग आप ये सब फीचर को यूज कर सकते हैं। सो गाइस, अगर ये सब फीचर हमें नॉर्मल मोड में देखने को मिले तो काफी अच्छी होने वाली है। सो गाइस, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ये सब जो सारी की सारी फीचर है, इसे आपको अगर नॉर्मल मोड में देखने को मिले तो काफी ज्यादा अच्छा रहने वाला है पबजी प्लेयर के लिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाइए अपने पबजी को अपडेट करिए। आफ्टर दैट आप यूज कर सकते हैं नए नए फीचर्स का, जिसमें आप पेलोड मोड में खेल सकते हैं, हेलीकॉप्टर को फ्लाई कर सकते हैं, तोप का यूज कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे गैजेट्स है, वेपन है, जिसका आप इजिली यूज कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस।